अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय चैनल एवरीवन। अच्छा, टुडे मैं एक चेक कर रहा हूँ वाल्वो ट्रक ओल्ड वर्जन जाल टेस्ट V9। इसको मैंने लगाए हुए, गाड़ी की प्रॉब्लम आपके साथ शेयर करेंगे। गाड़ी में मसला ये है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अच्छा, ये अभी इसमें एक इंजन कूलेंट टेम्परेचर का आ रहा है कोड। अभी मुझे जाना पड़ेगा नीचे, ट्रक का मसला दिखाना पड़ेगा हमारी कस्टमर को। सही है। अच्छा जी, ये होटल मैक्सी से CV है एक, और एक ये DPA5 अडेप्टर पड़ा हुआ है। ये कमेंस का जनरेटर आप देखें कैसा जल गया है किसी कंपनी का। अच्छा, इस ट्रक में प्रॉब्लम ये थी कि ट्रक स्टार्ट नहीं हो रहा था। ट्रक में ये कंट्रोल यूनिट ख़त्म है। ओके, ये भी हमने इधर ही बाहर इसको दूसरे ग्रिप लगाए हैं, दूसरा कंट्रोलर लगाए हैं। जो इसका अपना कंट्रोलर है वो अंदर फिटेड है, ये सामने आप देख रहे हो। ओके, स्टार्ट करो जी मित्र जी, ट्रक नू गाड़ी को करते हैं जी स्टार्ट। ये लें जी, ट्रक हो गया स्टार्ट अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ मित्र साहब, वाल्वो 380 है। अभी उतारते हैं जी, जाल टेस्ट लगाते हैं इसको मैक्सी से CV। अच्छा, अभी इसमें मैंने होटल मैक्सी से CV लगाए हुए हैं। ओके, ये जाल टेस्ट V9 है, होटल मैक्सी से CV। इधर नहीं सही आएगा, इधर अच्छा आएगा। स्कैन प्रोसेस कर रहा है जी, VCI कनेक्टेड है। देखते हैं जी, पुरानी गाड़ी को भी ऑटोमेटिक डिटेक्शन करता है या नहीं। करना नहीं चाहिए, बहुत पुराना वर्जन है इसका। वेन ये किधर से रीड करेगा। ये ओल्डर सिस्टम में हम जाएंगे जी। अब देखते हैं जी डायग्नोसिस में जाके क्या करते हैं। केबल भी हमने इसको जाल टेस्ट की लगाई हुई है, वाल्वो 8 पिन वाली। अच्छा जी, ये रीड नहीं कर रहा क्योंकि इसकी केबल अपनी नहीं है। ये इसकी कोई जाल टेस्ट की और होटल मैक्सी से CV की केबल में फ़र्क है। ठीक है जी, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।